हेलो फ्रेंड, मैं हूँ दीपक और आप देख रहे हैं अपना इलेक्ट्रिक। आज मेरे पास एक कटर मशीन बनने के लिए आया है, तो चलिए इसको देखते हैं कि क्या हुआ है। अब इसमें लाइन डाल करके देखते हैं कि इसमें क्या खराब किया। आप देख सकते हैं कि इसमें किस तरह का आवाज़ आ रहा है। अब चलिए आगे इसको खोल करके देखते हैं। इसको खोलने के बाद पूरी तरह से पता ये चला है कि ये पिनियन पूरा सेट और इसके अंदर का बैरिंग और ये यहाँ पे बैरिंग लगता है वो ख़राब है। तो चलिए आइए इसको आप चेंज करके फिर फिटिंग करके देखते हैं कि क्या हाल है। तो आप देख सकते हैं कि इसका ये स्पेंडल रहा, ये आगे का बैरिंग रहा और ये पिनियन सेट रहा और एक इधर भी बैरिंग है फ्रेंड्स, ये वाला ये भी ढक है, इसको भी चेंज करना है। तो चलिए सेट करके फिर आगे दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, ये बैरिंग ले आया हूँ और एक और छोटा बैरिंग उधर है और ये पूरा गियर सेट स्पेयर कंपनी का है। मैं अच्छा कंपनी का यूज़ करता हूँ ताकि कस्टमर को दिक्कत ना हो। अब चलिए पहले ये छोटे वाले को मैं इसमें डाल करके और फिट करके उसके बाद इसमें सेट करके फिट करूँगा। देख सकते हैं मैं गियर को अच्छी तरीके से इसमें फिट कर लिया हूँ। अब यह है इसका गियर बॉक्स। अब इसमें फिटिंग करके नट को टाइट करके फिर मैं चला के दिखाऊंगा कि कैसे चल रहा है। अब आगे देख सकते हैं फ्रेंड, आर्मेचर में इसका पिनियन ये सेट करके मैं इसको फिटिंग कर दिया हूँ। अभी आगे वाला ये पोर्शन बाकी है, आगे वाला यहाँ फिटिंग करने के लिए। और इसका कार्बन भी घिस चुका था, छोटा सा बचा हुआ है, देख सकते हैं यहाँ लाइनिंग दिया हुआ रहता है। तो ये तो ठीक है। अब लाइन दे करके मैं चला के देखता हूँ। देख सकते हैं किस तरह आवाज़ आ रहा है, इसका मस्त आवाज़ आ रहा है। तो अब देख सकते हैं कि इसमें नया वाला गियर फिटिंग कर दिया हूँ और बैरिंग भी, और इसका बैरिंग डब्बे में भी। अब मैं इसमें थोड़ा सा ग्रीस डाल के फिट करके फिर नट टाइट करके मैं चला के दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं पूरी तरह से फिट कर दिया हूँ। अच्छी तरीके से फिट कर दिया हूँ फ्रेंड। अब ये प्रॉपर चलने के लिए तैयार है। तो इसी तरह से मेरे वीडियो को देखते रहें और लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फ्रेंड। धन्यवाद।